अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। ये मेरे पास जो एक मोबाइल आया है रेडमी नोट 10 है। इसके अंदर जो प्रॉब्लम है, इसका जो है रिंगर सेक्शन, माइक और स्पीकर, ये तीनों भी जो है ऑफ है। इसके अंदर में रिंग टोन अगर बजा रहे तो वहाँ पर एरर का सिंबल आना, और जब कॉलिंग कर रहे हैं अपन तो उसमें जो है ऑटोमेटिक हैंड फ्री मोड पे हो जाओ। तो ये प्रॉब्लम जो है आज कैसे सॉल्व करने का, इसका स्टेप बाय स्टेप क्या जो है वेरी सारे आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो आपको अभी प्रॉब्लम बताते हैं कैसे तो 98। ये जब हम कॉल कर रहे हैं तो ये ऑटोमेटिक जो है हैंड फ्री मोड पर ऑटोमेटिक एक्टिव हो जा रहा, ठीक है, जबकि हमने इसको हैंड फ्री पे किया भी नहीं। दूसरा एक प्रॉब्लम ये है कि इसका स्पीकर की आवाज़ भी नहीं आ रही और माइक से आवाज़ सामने को जा रही भी नहीं, सामने वाले को। और अगर हम सेटिंग में आके अगर रिंगटोन बजाते हैं, ये रिंगटोन, ये ऑल रिंगटोन, तो इसके अंदर ये एरर का प्रॉब्लम आ रहा है, ठीक है। और आवाज़ देखो आप, कुछ भी नहीं आ रही, पूरा मोबाइल सील है, अनटच है। हम इसको जो है आपके सामने लाइव जो है सॉल्व करेंगे, और ये हमारे स्टूडेंट के लिए ख़ास वीडियो है। ऐसी जो है वीडियो हम रोज़ अपलोड करते रहेंगे। यूनिक प्रॉब्लम है, नए नए जो प्रॉब्लम है, तो आप हमारी वीडियो को देख के भी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। इसके अंदर जो है CPU जो है वो 6150 SDM ब्लैक टेस्टेड है। अब ये प्रॉब्लम आप एक्चुअल कैसे है, ये रिंगर डब्बे से है या माइक से या स्पीकर से है, ये हम आपको पूरा चेक करके बताएंगे। What about later home picker? I have not been there here then. Go on, but when you can see how things stay there, like so in the floor, he took his thought. ये डब्बी जो है पूरी ऑन है। दूसरी चीज़ जो है रिंगर के जो फिक्स है, ये हमारे रिंगर के जो टिप्स है बताऊँ। ये अंदर हम डाइवर्ट मोड पे रख के ये चेक करेंगे कि इसके अंदर रीडिंग ये आ रहा है। देखो बताऊँ, वही तक है। देखो एक में 507, दूसरे में 507, यानी अपना जो GR है वो भी एकदम क्लियर है, जो वैल्यू आना चाहिए वो एकदम राइट है। तीसरा हम ये चेक करेंगे कि स्पीकर जो है इसका वो स्पीकर भी वर्क नहीं कर रहा, तो उसके ऊपर भी हम GR आ रहा है चेक करेंगे। सभी के भी लाइन के अंदर हाफ शॉटिंग फुल शॉटिंग आने पर भी रिंगर माइक स्पीकर वर्क करना छोड़ देता है, लेकिन हमारा इस मोबाइल के अंदर जो है GR पूरा क्लियर है, इसकी जो वैल्यू आना चाहिए वो पूरी बराबर आ रही। अब हम स्पीकर पे इसका चेक करेंगे। Things with all one for that all being a stand well for that. I think the stuff line up good. I need to have to make sure I see it. I bet others to add it. दोनों पर भी बराबर आ रहा, ठीक है। अब ये जो मदरबोर्ड है इसकी जो वैल्यू है एकदम बराबर है स्पीकर की, और रिंगर की भी जो फिक्स पर GR में आना चाहिए वो भी पूरी बराबर रीडिंग मिल रही। और बोर्ड आप देखिए एकदम पूरा जो है सीन है, इस पर वर्क भी करे हुआ नहीं है, ठीक है। तो ये जो पॉइंट है ये असल में जो SDM 6150, SDM 7125 और SDM 7150, ये जो CPU है ये ब्लैक टेस्टेड CPU है, और गर्म होने के कारण ये जो है इसका वेल्डिंग बाइट का प्रॉब्लम आ रहा है, CPU ड्राई हो जाता है, उससे ये प्रॉब्लम जो है आते हैं। इससे पहले भी हमारे पास जो है ऐसे कई मोबाइल आए, हमने इसको सॉल्व किया है, लेकिन आपको जो है हम पूरी तरह से ये समझा रहे हैं कि आपके पास भी अगर ये प्रॉब्लम आए तो आप इसकी कैसे जो है फाइंड करके उसको सॉल्व करें, ठीक है। अभी देखो मैंने ये इसका यहाँ का सीन निकाला हूँ, ये भी पूरा जो है पूरा सीन है, इस पर भी वर्क करे हुआ नहीं, ठीक है। तो हम इसको आज कैसे जो है सॉल्व करें आपको इस वीडियो में पूरा बताएंगे।
No con Java शुरू करता हूँ. Right. You talk to one hour, I thought they said this and that. अच्छा, ये जो प्रॉब्लम है ये क्यों आ रहा मैं आपको बताता हूँ. Augusta. अभी सर मैं ये जो मोबाइल है अपने पास जो आया तो उसके अंदर जो है सिर्फ स्पीकर बंद नहीं हुआ, उसका स्पीकर, माइक और रिंगर ये तीनों सेक्शन जो है पूरे बंद हो गए. तो पूरा ऑडियो सेक्शन जो काम करता वो जो है इस कैरे की जो है अलग अलग आईसी है. यहाँ से जो है स्पीकर और माइक सेक्शन यहाँ से काम करता, रिंगर का सेक्शन यहाँ से काम करता. लेकिन इसको जो कमांड आती है वो कैसे आती है, वो सीपीयू से आती, जो कि पीए स्पीकर रीसेट लाइन. तो जब सीपीयू जो है ड्राई हो जाता, बैड विंडिंग हो जाता, तो ये जो लाइनें हमारी ब्रेक हो जाती, उससे ऑल ऑडियो काम करना छोड़ देता, यानी पूरा ऑफ हो जाता. तो हमारा जो फॉल्ट है ये ना रिंगर से है, ना स्पीकर से है, ना माइक से है, ना ये रिंगर आईसी से है, ये ना माइक आईसी से. इसका जो प्रॉब्लम है वो असल में सीपीयू से है. क्योंकि हमारी जो है एक चीज़ बननी है, हमारी जो है ऑल ऑडियो सेक्शन पूरा ऑफ हो गया है. इसलिए हम सबसे पहले जो है इसमें सबसे पहले हम जो है सीपीयू को जो है रिवॉल्व करेंगे. ठीक है. अब ये चूँकि सीपीयू ब्लैक पेस्टेड है SDM6150, तो आज हमको ये भी इस वीडियो में बताएंगे कि ब्लैक पेस्टेड सीपीयू कैसे जो है सेफली उसको निकालना है, उसका पेस्ट जो है कैसे सेफली साफ़ करना है, और इसको कैसे रिवॉल्व करके फिक्स करके आपको प्रॉब्लम सॉल्व करके हम बताएंगे. ठीक है. तो वीडियो पर बनाए. सबसे पहले हम जो है तो हमने सीन जो है पूरी निकाल चुके हैं. अब हम जो है इस तरफ जो बाजू में यूएफएस लगा हुआ है उसको जो है सील करेंगे ब्राउन टेक्स्ट, ताकि जो है हमारा जब हम सीपीयू निकालेंगे तो यूएफएस हमारा ड्राई ना हो. ठीक है. इसको अच्छे से जो है कंप्लीटली पूरा सेव करना है, क्योंकि ये ब्लैक पेस्टेड है. अगर बाजू में हिट लग जाएंगी तो वो भी ड्राई होगा, फिर हमने वो भी निकालना पड़ेंगे. ठीक है. अब ब्लैक पेस्टेड जो सीपीयू में निकालना है, जिसके लिए जो हमने औजार बनेंगे वो 007 ये एक लगेंगे. जैसे कि उठाने के लिए डिसोल्ड वायर, या हम जो पीपीडी यूज़ करते हैं केसी कंपनी की 1823 डिग्री की है में उसका डिस्टेंसिंग. ठीक है. अब मैं तरीके जो है सीपीयू पे जो साइड में ग्लो है उसको हल्के से काटने हैं. अब यहाँ पर हमने सीपीयू को तो निकाल दिया है एकदम सेफली. अब जो है सीपीयू का हम पूरा पेस्ट जो है साफ़ करेंगे. बोर्ड पे जो है पेस्ट पूरा साफ़ करेंगे उसका जो ग्लू है, और उसको अच्छे से रिवॉल्व करके हम पूरा फिक्स करेंगे. और थोड़ी वीडियो लंबी हो जाएंगी इसलिए हम इसको फास्ट मोशन में लेंगे.
ऐसी हमारी पूरी क्लियर हो चुकी है। मदरबोर्ड का जो टेस्ट है वो भी पूरा क्लियर हो चुका है। हम जो है CPU के हम रिवॉल्व करेंगे CPU के, ठीक है। ये हमारी ऐसी कंप्लीटली रिवॉल्व है चीज़ ऐसी है। हम जो है इसको मदरबोर्ड में फिक्स करेंगे। As and I the other lobby. इसको भी जो है UFS को अच्छे से पूरा सील करना है। UFS में हमारी हार्डवेयर भी जो है एयर ना पड़े। ये सीटी हमने जो है फिक्स कर दिया है। अब हम चेक करें Here. अभी हम देखते हैं ये हमारा मोबाइल ऑन हुआ नहीं हो, क्योंकि हमने इसकी मेन चीज़ जब CPU प्रोसेसर है वो निकाले थे। एक आधे बार जो है अगर कुछ बहुत अगर मिस हो गए या अगर CPU ठीक से बैठा नहीं, वो मोबाइल ऑन भी नहीं होता, तो डबल से उसको एक बार रिवॉल्व करना पड़ता है। कहाँ है? अब यहाँ अपना मोबाइल देखते हैं। ये हमारा फ़ोन जो है ऑन हो चुका है। अभी ऑन तो हो गया, लेकिन जो प्रॉब्लम था जिसकी वजह से हमें इसका प्रोसेसर निकाले तो वो सॉल्व हुआ है नहीं हुआ, ये चेक करना है हमें। मैं मेरे इसलिए लगाऊँ क्योंकि नेटवर्क की जो पॉइंट है वो इसी के अंदर है। Let them go on down let. And then it's here. Before it. I don't think that you need it. सबसे पहले तो हमारा आवाज़ जो है रिंगटोन के अंदर गिरे यहाँ and the city of them, but I don't know if you feel like it for Conway, any idea, it's been a test. Why the government and the dollar be gold? The lake sits. यहाँ पर भी हमारा जो है एरर आ रहा था, ठीक है। ये हमारा आवाज़ आ चुका है, रिंगर सेक्शन ऑन हो गया। देखिए ये रिंगर का फॉल्ट जो है सॉल्व हो गया। अब दूसरा हमारा ये प्रॉब्लम था कि जब कॉल कर रहे थे तो ऑटोमेटिक हैंड फ्री मोड पर मोबाइल चले जा रहा था 198। देखो ये सिंबल भी चलेगा यहाँ पर जो है ऑटोमेटिक हैंड फ्री पर चले जा रहा था, तो हमारा ये भी सॉल्व हो गया। हाँ स्पीकर की आवाज़ आ रही है हैंड फ्री पे। Up the idea give I can me. स्पीकर में एकदम राइट आवाज़ आ रही। तो हमारा प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो चुका है। तो आपने देखा दोस्तों कि हमने ये प्रॉब्लम CPU से सॉल्व किया, और आप जो है इसी तरह अगर काम करना चाहते हैं या अपने शॉप को जो है अपग्रेड करना चाहते हैं IC लेवल के लिए, तो हमारा इंस्टीट्यूट ज्वाइन करें। ये हमारे पूरे स्टूडेंट है, ये बीर से आए हुए हमारे पास, ये पात्रीज है, ये जो है शागर से नोमान बहन, ये अरवाज भी हमारे माजरी नोन की है, और ये अष्टी है यहाँ, और ये हाफिज़ाम हुआ है बिंदु है, बिंदु शहर है बिंदु। तो इसी तरह आपकी जो है ऐसे जो है यूनिक प्रॉब्लम सॉल्व करना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर बने रहे, हमारी वीडियोस को पूरा कंप्लीट देखे, स्किप ना करें। हमने बहुत सारी जो है इसमें जो आपको स्टेप बाय स्टेप कैसे चेक करना है वो भी इसमें बताया है। तो इसलिए आप जो है पूरा वीडियो देखें। तो आप जो है अपने आप को अपग्रेड करना चाहते हैं तो हमारा इंस्टीट्यूट ज्वाइन करें, ठीक है। ऑल द बेस्ट, अल्लाह हाफिज़।